morning dear student, welcome to the department of plant pathology. Myself Dr. Savita Ekka from the department, and today I am going to talk about some diseases of fruit crops. Now coming to the diseases of mango. In mango, most important disease is powdery mildew, which infect the inflorescence of mango. In powdery mildew, white superficial powdery fungal growth appear on the leaves, stalk of panicle, flowers and young fruits. Affected flower and fruit drop prematurely. 3 to 4th week of March attain maximum infection of powdery mildew in mango orchard. The favorable condition for the disease is high humidity accompanied by cloudy weather during the flowering. For the management of disease, alternate spraying of vegetable sulfur at the rate 0.2% or Dino cap at the rate 1 gram per liter of water, or Tridimorph at the rate 0.1% or Hexaconazole at the rate 0.5 ml per liter and Bevestine at the rate 0.1% at 15 days interval. First spray was given at pinnacle emergence stage. Next important disease in mango is mango malformation. In mango malformation, two types of symptoms appear. First one is vegetative malformation or bunchy top, and second one is floral malformation. As we know, in vegetative malformation, the disease is more pronounced in young seedling and seedling trees. In this vegetative malformation, compact leaves are formed in a bunches at the apex of shoot or in the leaf axil. In floral malformation, flower panicle turn into a compact mass of flower that is very hard and not soft. Individual flowers is enlarge and get hypertrophied. For the management of mango malformation, a single foliar spray of 1000 ppm cobalt sulfate prior to flowering bud differentiation successfully reduces the floral malformation, or foliar spray with 100 to 200 ppm Planofix, that is NNA, that is a growth regulators, during October, followed by spraying with carbendazim 0.1% and thiophenate methyl at the rate 0.1%. Next important disease of mango is anthracnose. Anthracnose disease causes serious losses to young shoot, flower and fruit. The disease produces different types of symptoms in leaf. It possesses leaf spot symptom. In inflorescence, it causes blossom blight. In tender shoots, it causes wither tip or twig blight. And in fruit, it causes fruit rot symptoms. Tender shoots and foliage are easily affected, which ultimately cause dieback of young branches. Fruits infected at mature stage carry the fungus into storage and cause considerable loss during storage, transit and marketing. High humidity, frequent rain and a temperature of 24 to 32 degrees centigrade is favorable for the development of disease. For the management of anthracnose, first we prune and burn the diseased twigs along with fallen leaves. For control of blossom infection, spraying twice with carbendazim at the rate 0.1% at 15 days interval during the flowering. To control the foliar infection, spray copper
fungicide copper oxychloride or Blightox 50 at the rate 0.1%. Post harvest disinfection of the disease is controlled by dip treatment of fruit in carbendazim at the rate 0.1% or in hot water at 52 degrees centigrade for 15 minutes. Another important disease of mango is dieback. The disease is most conspicuous during October to November month. In older trees, drying back of twig from top to downward followed by drying of leaves which give an appearance of fire scorch. Cracks appear on branches and gum exudates before they die out. High humidity, moist condition favorable for the development of disease. For management of dieback, first of all, prune the infected portion, then spray or pasting the copper oxychloride 3 gram per liter of water or pasting with cow dung at the cut end. Another important foliar disease of mango is foma blight. फोमा ब्लाइट जो है वो ओल्डर लीव्स में सबसे ज़्यादा हमको देखने को मिलता है और इसमें सिम्टम हमको एंगुलर माइन्यूट इरेगुलर येलो टू लाइट ब्राउन स्कैटर्ड स्पॉट्स के रूप में लीफ लेमिना में दिखाई देता है. फुली डेवलप लीफ स्पॉट जो है उसका मार्जिन जो है वो डार्क होता है और उसका सेंटर जो है वो डल ग्रे नेक्रोटिक एरिया में कन्वर्ट हो जाता है. रेनी सीजन जो है इस पैथोजन का डेवलपमेंट के लिए बहुत फेवरेबल होता है एंड फॉर द मैनेजमेंट ऑफ फोमा ब्लाइट स्प्रेइंग विथ बिनोमिल एट द रेट 0.2% जस्ट आफ्टर द अपेरेंस ऑफ डिजीज फॉलोड बाय 0.3% copper oxychloride and GNIP at 20 days interval. Bacterial blight is another disease of mango. In bacterial blight, a water-soaked irregular satellite to angular raised lesions appear on leaves which measure 1 to 4 millimeter in diameter. On fruits, dark brown water soaked black colored lesions are observed which gradually developed into the cankerous raised or flat spots. For the management of bacterial blight, spraying with copper oxychloride 0.3% plus streptocycline 300 ppm is recommended. Another problem in mango is shooty mold. The disease is common in the orchard where mealybug, scale insects and hoppers are present. The characteristic symptom of shooty mold is presence of black velvety coating or that is shooty mold on the leaf surface and fruits and stem. High humidity and moist situation is favorable for the development of disease. For management of shooty mold, spraying of starch or maida at the rate 4 gram per liter along with 1.25 milliliter monocrotophos or dimethoate or imidacloprid at 15 days interval. Red rust is an algal disease of mango. The spots are greenish gray in color in beginning with velvety texture. Later on the spots turn reddish brown. The algal attack cause reduction in photosynthetic activity and defoliation of leaves. The disease is more common in closely planted orchard. For the management of red rust, 2 to 3 spray of copper oxychloride at the rate of 0.3% is recommended. Coming to the next crop is next fruit is papaya. In papaya, in seedling stage, damping of disease is a major problem which was caused by soil-borne pathogen Pythium species. In damping of disease, stem tissue collapse and
little papaya plant will die. In damping off, both pre-emergence and post-emergence damping off can occur. For the management of damping off, water stagnation and low-lying area should be avoided for raising nursery. The seeds of papaya should be treated with oxycarboxine or carbendazim or captar or theram at the rate of 2 gram per kg of seed. Another problem in papaya is powdery mildew. As we know that powdery mildew, white superficial fungal growth appear on the leaf surface. Pale yellow spots appear on upper surface of leaf and eventually the dead leaves fall off. Circular white patches are also appear on the surface of fruits. For the management of powdery mildew, dust with sulfur 80% at the rate of 30 gram per liter of water or spray with triedimethoin at the rate of 40 gram per 20 liter of water at 10 to 14 days interval. In papaya fruit, anthracnose is a big problem which attack maturing fruits. Symptoms of anthracnose appear as a small water-soaked spots which enlarge and turn brown or black and become sunken, and the fungus grow into the fruit tissue. For the management of anthracnose, spraying with copper oxychloride at the rate 0.2% or carbendazim at the rate 0.1% or thiophanate methyl at the rate 0.1% at weekly interval starting from month of July. In papaya, most important viral problem is leaf curd, which was caused by tobacco leaf curd virus. In leaf curd, severe curling hum dekh paate hain, crinkling dekhte hain, vein clearing dekhte hain aur leaf lamina jo hai jiske chalte ki wo reduce kar jata hai. Leaf ka margin jo hai wo downward ki taraf aur andar ki taraf mein ghuma hua dikhai deta hai aur hum dekhte hain ki patta jo hai wo inverted cup ke jaisa dikhne lag gaya hai. Veins jo hai इस तरह के इन्फेक्टेड लीफ में वेंस जो हैं वो क्लियर हो जाते हैं, बहुत मोटे हो जाते हैं और ज़्यादा टर्न डार्क ग्रीन कलर के ये कन्वर्ट हो जाते हैं. पत्ते इसमें लेदरी हो जाते हैं और पीटियोल जो होता है वो ट्विस्ट कर जाता है. अफेक्टेड प्लांट जो है वो बहुत कम फ्लावर उस पर आते हैं और फ्रूट सेटिंग भी बहुत कम होता है. लीफ कर्ल के प्रॉब्लम से मैनेजमेंट के लिए हम लोग करेंगे दो रो बॉर्डर क्रॉप लगाएंगे हम लोग, मेज का या जवार का या बाजरे का. दूसरा काम हम लोग करेंगे, ट्रांसप्लांटिंग जब करते हैं उसके पहले हम लोग सीडलिंग स्टेज में एसीफेट 1.5 ग्राम पर लीटर ऑफ वाटर से स्प्रे करेंगे या मोनोक्रोटोफॉस एट द रेट 1.5 ml पर लीटर के हिसाब से स्प्रे करेंगे. दूसरा प्रॉब्लम पपाया में मोजाइक का है, जो कि पपाया मोजाइक वायरस से होता है. ये मोजाइक जो है हमको सिम्टम यंग लीव्स जो होते हैं प्लांट के उसी में दिखाई देता है. जिस भी लीफ में मोजाइक का प्रॉब्लम होता है वो लीफ जो है साइज़ में छोटे हो जाते हैं और उस पर येलो और ग्रीन कलर का अल्टरेशन हमको दिखाई देता है. पिटियोल का जो लेंथ जो है वो भी रिड्यूस कर जाता है और टॉप का जो लीफ होता है वो ऊपर की तरफ में दिखाई देने लगता है. मोजाइक से बचाने के लिए हमको 2 से 3 फोलियर स्प्रे करना है फॉस्फोमिडॉन का 10 दिन के अंतराल पे, स्टार्टिंग फ्रॉम 15 to 20 डेज आफ्टर शोइंग टू चेक दी पॉपुलेशन ऑफ एफिड.
रिंग स्पॉट वायरस रिंग स्पॉट डिजीज़ कॉज करता है। रिंग स्पॉट डिजीज़ में दो तरह का सिम्टम हमको दिखाई देता है, जैसे लीफ में हम शू स्प्रिंग टाइप का सिम्टम देखते हैं, मतलब लीफ का जो बिकम डिस्ट लीफ जो है वो डिस्टॉर्टेड हो जाता है और इसका साइज जो है बहुत रिड्यूस कर जाता है, और फ्रूट पे हमको सी शेप की मार्किंग दिखाई देती है, वाटर सोक लीजन्स बनते हैं। रिंग स्पॉट से भी बचाने के लिए 2 से 3 फोलियो स्प्रे करना है फॉस्फोमिडॉन का। नेक्स्ट फ्रूट है बनाना। बनाना में मेजर प्रॉब्लम पनामा विल्ट का होता है। पनामा विल्ट फिजेरियम के चलते होता है। जब हम ऊपर का भाग देखेंगे प्लांट के ऊपर का भाग, तो हम देखेंगे कि पुराना जो लीफ होता है उसमें येलोइंग होने लगते हैं, लीफ का शीट जो है वो फट जाता है और लीफ विल्ट करके सूख करके पूरी तरह से मुड़ जाता है और फिर पूरा का पूरा प्लांट का कैनोपी जो है वो मर जाता है। इस डिजीज़ से मैनेजमेंट के लिए हम लोग को यूज़ करना है एप्लीकेशन ऑफ यूरिया प्लस शुगर केन एट द रेट 250 ग्राम पर पिट हर गड्ढे में, फॉलोड बाय लाइम एट द रेट 1 ग्राम पर पिट एंड नीम केक एट द रेट 1 kg पर पिट। मतलब हम लोग जो गड्ढा है उसमें 250 ग्राम यूरिया और शुगर केन का ट्रेस डालेंगे, उसके साथ में लाइम 1 kg डालेंगे और नीम केक 1 kg डालेंगे। इसके अलावा जैसे ही हम लोग को डिजीज़ दिखता है, हम सॉयल ड्रेंचिंग करेंगे कार्बेंडाजिम से एट द रेट 0.2% अल्टरनेटेड विथ प्रोपिकोनाजोल एट द रेट 0.1% अराउंड दी सीडो स्टेम बाय मंथली, मंथ में 2 बार स्टार्टिंग फ्रॉम 5 मंथ आफ्टर ट्रांसप्लांटिंग। दूसरा प्रॉब्लम हम लोग बनाना में एंथ्रेक्नोज का देखते हैं। ये फ्रूट पे एंथ्रेक्नोज डिजीज़ दिखाई देता है। स्मॉल सर्कुलर ब्लैक स्पॉट के रूप में ये डिजीज़ का इंसिडेंट शुरू होता है, जिससे कि फ्रूट का जो क्वालिटी जो है वो डिटोरिएट कर जाता है और प्री मेच्योर फ्रूट्स जो हैं वो राइपन करने लगते हैं, पकने लगते हैं। इसके मैनेजमेंट के लिए करना क्या होगा हमें, सबसे पहले हम लोग जो भी फल है उसको हॉट वाटर में गर्म पानी में 5 मिनट तक 50 डिग्री सेंटीग्रेड में ट्रीट करेंगे, और फिर जो फल के जो बंचेस हैं उस पर 2 स्प्रे हमको करना है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का 0.25% या तो क्लोरोथैलोनिल का 0.2% या तो फिर इंडोफिल M45 या फिर कार्बेंडाजिम का स्प्रे करेंगे। पोस्ट हार्वेस्ट डिप करेंगे हम लोग फ्रूट को ओरियो फंजिन में 100 ppm या कार्बेंडाजिम में 400 ppm के रेट में। दूसरा फोलियर प्रॉब्लम में बनाना में सिगाटोका का होता है। सिगाटोका जो है ये इंसिडेंस डिजीज़ का इंसिडेंस लीफ पर दिखते हैं इलिप्टिकल स्पॉट्स के रूप में, जिसमें कि सेंटर जो है वो लाइट ग्रे कलर में चेंज हो जाता है और उसका सराउंडिंग जो है वो पीले रंग का होता है। सिगाटोका के चलते लीफ जो है अचानक से सूखने लग जाते हैं और ये डिफोलिएट कर जाते हैं। इस डिजीज़ के मैनेजमेंट के लिए हम लोग क्लोज प्लांटिंग को अवॉइड करेंगे, प्रॉपर ड्रेनेज फील्ड में देंगे और वाटर लॉगिंग कंडीशन को भी हम लोग अवॉइड करेंगे। इस तरह का इंसिडेंस बनाना में दिखने से 3 बार हम स्प्रे कर सकते हैं कार्बेंडाजिम का एट द रेट 0.1% और प्रोपिकोनाजोल एट द रेट 0.1% और मैनकोजेब एट द रेट 0.2% एट 10 to 15 days इंटरवल एज द इनिशिएशन ऑफ द अपीयरेंस ऑफ लीफ स्पेक्स। बनाना बंची टॉप इज अ वायरल डिजीज़ इन बनाना। इसमें इन्फेक्टेड प्लांट के लीव्स जो हैं वो ऊपर की तरफ हो जाते हैं, स्टंटेड हो जाते हैं, क्लस्टर में रहते हैं, लीफ एज जो है वो रोल करके रोल हो जाता है और उसका मार्जिन जो है वो पीला हो जाता है। बनाना बंची टॉप से बचाने के लिए सबसे पहले हमको जो भी इन्फेक्टेड प्लांट है उसको रिमूव करके डिस्ट्रॉय कर देना होगा। वीड फ्री
फील्ड रखना होगा, प्लांट को इंजेक्ट करना है 4 ml फेनरोऑक्सिओन सॉल्यूशन से, मतलब 50 ग्राम इन 400 ml ऑफ वाटर, स्प्रेइंग द प्लांट विथ फॉस्फोमिडॉन, फॉस्फोमिडॉन से हमें स्प्रे करना है बनाना बंची टॉप से बचाने के लिए। नेक्स्ट फ्रूट है हमारा ग्वाभा। ग्वाभा में मेनली झारखंड में विल्ट का प्रॉब्लम होता है जो कि मानसून आने के समय शुरू हो जाता है। सबसे पहले विल्ट का इंसिडेंस हमको लीफ में येलो कलरेशन के रूप में दिखाई देता है और ये लीफ जो है वो धीरे धीरे कर्ल हो जाते हैं, उसके बाद धीरे से ये ब्राउन होकर के प्री मेच्योर ड्रुप कर जाते हैं, ड्रॉपिंग इसमें दिखाई देने लगता है और फिर धीरे से पूरा का पूरा प्लांट जो है डिफोलिएट कर जाता है और उस पर सिर्फ ब्लैक कलर के फ्रूट्स बस ब्रांचेस पे हमको दिखाई देते हैं। इसके मैनेजमेंट के लिए हम लोग सॉयल ट्रीटमेंट करेंगे। 1.82 kg लाइम या जिप्सम से एक ट्री पर ट्री में एक पेड़ पे करीब करीब 2 kg लाइम या जिप्सम लगाएंगे, या तो फिर 6 kg नीम केक और 2 kg जिप्सम एक पर प्लांट पे हम यूज़ करेंगे। डिजीज़ का इंसिडेंस जैसे दिखता है हम सॉयल ड्रेंचिंग करेंगे ब्रासिकोल से और स्प्रेइंग करेंगे बेवेस्टीन से अराउंड द रूट्स एंड लीफ एट एन इंटरवल ऑफ 15 डेज। एंथ्रेक्नोज फ्रूट्स ग्वाभा के फ्रूट में दूसरा प्रॉब्लम है, ये इसमें 2 तरह का सिम्टम एंथ्रेक्नोज डिजीज में हमको देखने को मिलता है। पहला है डाई बैक फेज में हम देखते हैं कि जो एक साइड का टिप है प्लांट का जो हेड है वहाँ से नीचे की तरफ ऊपर से नीचे की तरफ में पौधे जो है प्लांट की टहनियाँ जो है वो सूखने लग जाती हैं और फ्रूट में हमको पिन हेड साइज़ का स्पॉट दिखता है। अनराइपन जो कच्चे फ्रूट्स होते हैं उसी पे सिम्टम शुरू होता है जो कि धीरे से बढ़ करके डार्क ब्राउन कलर में चेंज हो जाता है और जिसमें कि ब्लैक कलर का स्ट्रोमा भी दिखाई देता है। एंथ्रेक्नोज से बचाने के लिए क्या करना होगा, बॉडेक्स मिक्सचर या तो फिर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 0.3% का स्प्रे करना पड़ेगा जैसे ही डिजीज़ दिखाई देता है। पोस्ट हार्वेस्ट डिप करना होगा 20 मिनट तक टेट्रासाइक्लिन में 500 ppm में इस डिजीज़ से बचाने के लिए। नेक्स्ट जो फ्रूट है वो है सिट्रस। सिट्रस में मेनली हम देखते हैं कैंकर का प्रॉब्लम होता है। कैंकर जो है वो एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जिसमें कि स्मॉल येलोइश ब्राउन कलर का लीजन्स हमको लीफ में भी दिखाई देता है, स्टेम में भी और फ्रूट में भी दिखाई देता है। एक्सेसिव स्पॉटिंग लीफ में होने से और पिट्यूल में होने से प्री मैच्योर डिफोलिएशन होता है। फ्रूट में कैंकर के लीजन्स रहने से इसका मार्केट वैल्यू जो है वो रिड्यूस कर जाता है। इस डिजीज़ से मैनेजमेंट के लिए हमको प्रून करना है बैडली इन्फेक्टेड ट्विग्स को और स्प्रे करना है स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट से और फाइटोमाइसिन और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड से एट फोर्टनाइट इंटरवल में। दूसरा मुख्य बीमारी सिट्रस में हम गमोसिस का देखते हैं। गमोसिस इसके स्टेम में आता है, ये वाटर सोक लार्ज पैचेजेस बेसल पोर्शन में दिखाई देना शुरू होता है और यहाँ पर जो बार्क होता है वो सूख जाता है, श्रिंक कर जाता है और उसमें क्रैकिंग हो जाते हैं और वर्टिकली ये स्प्लिट हो जाता है, मतलब टूट जाता है और एक सैप उस क्रैक से निकलता हुआ हमको दिखाई देता है। गमोसिस से बचाने के लिए हम लोग पेंट कर सकते हैं, जो इन्फेक्टेड पार्ट है उसको कट करना है और पेंट करना है बोर्डेक्स पेस्ट से या जिंक सल्फेट या कॉपर सल्फेट और लाइम से। जिंक सल्फेट कॉपर सल्फेट और लाइम जो है वो हम 5:1:4 के रेशियो में लेंगे टू हाइट ऑफ 60 cm अबव द ग्राउंड लेवल वंस इन अ ईयर। सॉइल ड्रेंचिंग विद रिडोमिल MZ @0.2
2%. Another problem in citrus is citrus greening. Citrus greening में blotchy mottling और yellowing of leaf symptom आता है. Twig पे die back का symptom आता है. Die back जैसा कि पहले बताया गया, die back का मतलब ही है कि ऊपर से लेके नीचे तक मर जाना, वो सूख जाना. और फिर फ्रूट का साइज़ जो है वो रिड्यूस कर जाता है और प्लांट जो है अल्टीमेटली जब इंसिडेंस ज़्यादा होता है तो पूरा प्लांट जो है वो मर जाता है. इसमें हम स्प्रे करेंगे मालाथियन इंसेक्टिसाइड से टू किल दी एडल्ट निम्फा. This is all about the diseases of pulses and important diseases of fruit crops. Thank you.